أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله سبيل إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليه قلوبهم وفي الرقاب وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم الأمين. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. صدقات یعنی زکاة و خیرات تو مفلسوں اور محتاجوں اور کارکنان صدقات کا حق ہے اور ان لوگوں کا جن کی تالیف قلوب منظور ہے اور غلاموں کے آزاد کرانے میں اور قرضدانوں کے قرض ادا کرنے میں اور اللہ کی راہ میں اور مسافروں کی مد میں بھی یہ مال خرچ کرنا چاہیے. یہ حقوق اللہ کی طرف سے مقرر کر دیے گئے ہیں اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے بے شک. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد کما صلی اللہ ابراہیم
وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ تمام تر دیکھنے والوں کو اور سننے والوں کو آج چھٹا روزہ بہت بہت مبارک ہو, اور اللہ کرے کہ ہم اس رمضان المبارک کو اس حق سے ادا کریں جس کا ہم سے ہمارے پروردگار کہتا ہے, جس پروردگار نے جو ہمیں حکم دیا ہے. آج کا بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, خیر روز ہی ہم بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپکس کے حوالے سے بات کریں, لیکن آج ٹاپک ہے صدقہ اور زکوٰۃ کے حوالے سے. بہت سے لوگ صدقہ دیتے ہیں زکوٰۃ نہیں دیتے, بہت سے لوگ زکوٰۃ اور صدقے کو مکس کر دیتے ہیں, بہت سے لوگ اس جگہ بھی صدقہ دے دیتے ہیں جہاں پر صدقہ نہیں دینا چاہیے, اور بہت سے لوگ اس جگہ بھی زکوٰۃ دے دیتے ہیں جہاں پر زکوٰۃ بنتی ہی نہیں ہے. تو مختصر یہ ہوا کہ بہت سے لوگ بہت کچھ کر لیتے ہیں, لیکن وہ اسی لیے ہم ہمیشہ نماز میں جب اہدنا الصراط المستقیم کہتے ہیں تو سیدھے رستے کی دعا مانگتے ہیں اللہ رب العزت سے. اور ایک بات اور بھی ہے خواتین حضرات کی, جب کوئی غلط فہمی ہو یا کسی بات کے بارے میں آپ کو کچھ شکوک و شبہات ہوں تو اس کو پتہ کر لینا چاہیے, ویریفائی کر لینا چاہیے. اور یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ دنیا بھر میں اگنورنس آف لا از نو ایکسکیوز ایور ان دا ورلڈ, کہ آپ کسی ملک میں جا کر کہیں گے مجھے پتہ نہیں تھا, وہ کہیں گے آپ کو پتہ ہونا چاہیے تھا. صرف اللہ رب العزت کی ذات ایسی ہے جو اس کی چھوٹ دیتی ہے کہ آپ کہیں کہ مجھے نہیں پتہ تھا, تو وہ سمجھیں کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا او جانے کہ بھائی اب اگلی بار پتہ لگ گیا اب احتیاط کرنا. یہ اتنی بڑی بلیسنگ ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. تو اسی لیے جو آج ہم جو گائیڈنس ہے وہ اپنے علماء کرام سے لیں گے. ہو سکتا ہے ہم بھی جو پرسنٹیج نکالنے میں غلطی کرتے ہوں کہ زکوٰۃ میں پرسنٹیج کتنی دینی ہے, وہ ہم اپنے علماء دین سے جانیں گے. ہمارے ساتھ علامہ کمیل مہدی صاحب موجود ہیں, ہم ان کو دعوت دیں گے. جی السلام علیکم کمیل بھائی. اور ساتھ میں ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمونہ مرتضیٰ صاحبہ بھی موجود ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم کمیل بھائی. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, کیسے ہیں آپ؟ اور اب سے تھوڑی دیر بعد مفتی نور رحمانی صاحبہ صاحب بھی ہمیں تھوڑی دیر میں جوائن کر لیں گے. لیکن وہ سوال جو کہ ہم اکثر میں کہتی ہوں نا کنفیوز ہو جاتے ہیں صدقات میں اور زکوٰۃ میں, تو یہ جو ڈفرینس ہے اس حوالے سے جانیں گے. میں بسم اللہ آپ سے کروں گی میمنہ آپا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے زکوٰۃ تو فرض ہوتی ہے 2 ہجری میں جب روزہ فرض ہوتا ہے, لیکن صدقات شروع ہی سے ہیں. قرآن مجید میں ہے کہ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ کیا خرچ کریں, کتنا خرچ کریں. کہہ دیجئے جو بھی آپ کی ضروریات سے بڑھ کر اضافی ہے اب سارا خرچ کر دیں. اب یہ ہوا کہ مسلمانوں کے پاس اس قدر تھا ہی نہیں کہ وہ ایک مقرر اپنی مقدار نکالتے. صدقات کے پر تو کبھی بھی یہ طے نہیں کیا گیا کتنا ہے, جس کا جتنا دل چاہے, جس کا جتنا مزاج ہو, اور اس کا ایک ذوق بھی ہوتا ہے. لیکن زکوٰۃ کے لیے یہ طے ہو گیا کہ مسلمانوں کا مسلمانوں پر حق ہے کہ وہ 2.5% 40واں حصہ کم از کم جو صاحب نصاب ہوں, کیونکہ 2 ہجری میں جب زکوٰۃ فرض ہوئی تو نصاب 9 ہجری میں فرض ہوا, اس وقت تک کشائش آ چکی تھی اس قدر. تو پھر کہا گیا کہ اب یہ منیمم نصاب ہے, اتنا سونا ہو 7.5 تولے 52 تولے چاندی ہو, اتنا آپ کی زمین ہو, بارانی ہے دوسری ہے, پھر ہر ایک چیز کا طے کر دیا گیا. بالکل, پھر عشر کا بھی ہو گیا. اچھا اب اس کے بعد پھر یہ بھی طے ہو گیا کہ صاحب نصاب کون ہے, اور یہ بھی طے ہو گیا کہ دینا کن کو ہے. اب اس میں مؤلفت القلوب بھی آ گیا. اب یہ بھی ایک اتنا زبردست نقطہ ہے کہ اس بار یو ایس میں کافی دوسروں نے یہ سوال کیا کہ یہ جو آپ پر زکوٰۃ فرض ہے یہ ہم پر کیوں نہیں, جو اس تھے نئے مسلمان بہن بھائی تھے. تو پھر ہم نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے آپ کی تالیف قلب کو اس قدر اہمیت دی ہے کہ اس وقت آپ کو دینا ہے, یعنی یہ آپ کا گفٹ ہے ہمارے پاس آنے کا. تو تالیف قلوب بھی جو ہے مؤلفت القلوب, یعنی جب طے کیا نا کس کس کو زکوٰۃ دینی ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرما دیا کہ ان بستیوں میں ان شہروں میں جہاں آپ زکوٰۃ لینے کے لیے صحابہ کرام کو بھیجتے تھے, تو جو اب اسلام قبول کر رہے ہیں اس سال ان سے نہیں لینا, ان سے اگلے سال سے شروع کرنا ہے. تو زکوٰۃ کے لیے آپ کے پاس یہ بھی لازمی ہے کہ آپ کے پاس کیش ہے یا جو بھی چیز ہے سال بھر تک جمع رہی, اس پر پھر آپ اس کا 40واں حصہ 2.5%. اچھا ایک صرف پوچھ لوں کہ جو اسلام کے بنیادی ارکان ہیں ان میں سے ایک زکوٰۃ ہے, یہ تو ایک جیسے آپ نے صدقات کا تو وہ تو دیٹس فار شور. اب آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم.
जैसे कि अभी बात हो रही थी, तो उसको अगर आप जदीद वर्ल्ड से जोड़ सकें तो आप जानते हैं इस वक्त 14 साल बाद दुनिया इस जगह पर पहुँची है कि अगर आप मगरबी दुनिया में फ़र्स्ट टाइम टैक्स रिटर्न्स अपने जमा करवाते हैं तो फर्स्ट ईयर वो पूरा टैक्स आपको वापस कर देते जी, बिल्कुल कुछ भी नहीं लेते जी। वो मुसलमान के जो पहले साल आए थे उनसे कोई भी ज़कात नहीं लगा, उनसे कहा गया कि नहीं अभी आप पहले साल आए हैं, उसके बाद से अगर आप शरी निसाब तक पहुँचेंगे तो फिर आप पे ज़कात फ़र्ज़ होना शुरू होगी। अच्छा, खुद सदका ये ज़कात पर भी सादिक आता है ये लफ्ज़, क्योंकि सदका वाजिब भी होता है। एक तो मुस्तहब सदका है, सुन्नती सदका है, फिर सदका वाजिब भी है, यानी ज़कात सदके ही की एक किस्म है। तो सदकात बाज़ वाजिब हैं, बाज़ मुस्तहब हैं। मिसाल के तौर पर सूरह तौबा की जो आयत है खुज़ मिन अमवालिहिम सदकतन, ये हुज़ूर मुकर्रम से फरमाया गया कि आप इनके अमवाल से सदका ले लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यहाँ सदके से मुराद ज़कात है कि वो ले लीजिए। तो तहिरुहुम, ये बहुत ख़ास बात है कि जब आप इनके अमवाल से ज़कात ले लेंगे तो इनके जाहिर को पाक कर देगी, व तुज़क्कीहिम बिहा, और यही सदका इनके बातिन को साफ कर देगा। जाहिर को पाक कर देगा, बातिन को साफ कर देगा, व सल्ले अलैहिम, फिर आप इनके लिए दुआ फरमाइए। देखें, अल्लाह सुभान व तआला को अपने किसी अमर के लिए हमारी किसी शय की ज़रूरत नहीं है। ये तो हमारी सआदत की बात है कि अगर अल्लाह सुभान व तआला की राह में उसी का दिया हुआ माल खर्च हो जाए तो वो शामिल दुआए रसूल बन जाता है वो शख्स के इन नसला तक सकन लहुम, कि जब आप उनके लिए दुआ करेंगे तो उनकी तस्कीन कल्ब का बायस होगा। तो हुजूर मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से जब दुआ मिलेगी तो आप गौर कीजिएगा, बाज़ लोग ऐसे थे तारीख में, हम इसकी मिसाल मिलती है, मसलन सालबा नाम का एक शख्स, वो बार बार, वो बड़े फ़कीर, तो बार बार दुआ करने के लिए हुजूर के पास वैसे आया करते थे कि आप मेरे दुआ कीजिए कि आप की दुआ से अल्लाह ताला मुझे बहुत कसीर माल अता करे। तो उन्होंने जब ये कहा तो हुजूर ने फरमाया कि आप संभाल नहीं सकेंगे इसको, आप तहम्मुल नहीं कर सकेंगे। ऐसे ही सही, जब एक बार दो बार कई मरतबा हुआ तो बाज़ दफ़ा हुज्जत आपने तमाम करनी होती। तो हुजूर मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा दुआ फरमाई, अपना एक दिरहम भी अता फरमाया, जो रिवायत का खुलासा है, उससे इतनी ज़्यादा बरकत हुई, इतनी ज़्यादा बरकत हुई। अब जाहिर है कि मदीना एक छोटा सा शहर था, तो उस ज़माने की जो कमोडिटी थी, प्रेशियस कमोडिटीज़, उसमें सोना चांदी है, फिर मवेशी हैं, तो अब उनके लिए जगह नहीं रखने की, तो फिर एक जगह और मूव हो गए, मदीना से थोड़ा सा और बाहर चले गए। तो पहले जो बार बार हुजूर की खिदमत में पहुँचते थे, अब थोड़ा कम पहुँचने लगे, फिर थोड़ा सा और कम पहुँचने लगे, फिर जमात भी गैर हाजिरी होने लगी, फिर जमा भी गैर हाजिरी होने लगा। अच्छा, यहाँ तक तो वो था कि फिर भी एक शरी गुंजाइश निकलती है कि आप पर रोज़ वाजिब तो नहीं था ना, सादत तो थी लेकिन वाजिब तो नहीं। लेकिन आखिर में फिर ये हुआ कि हुजूर मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक मामूरीन ज़कात में से एक शख्स से फरमाया कि आप जाइए उनसे ज़कात लेकर आइए, इसलिए कि अब उन पर ज़कात फ़र्ज़ हो गई, अब इतना माल हो गया उनके पास। तो वह पहुँचे उनके पास, तो अब जो तारीख़ में है वो इस तरह से है कि उन्होंने कहा कि कौन सी ज़कात, हम कोई यहूदी तो नहीं कि हम जिज़िया देंगे, अल्लाह हमसे क्यों ज़बरदस्ती ली जा रही है। तो हुजूर मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं जानता था कि तहम्मुल नहीं कर सकेंगे। उसके बाद फिर बाज़ रिवायात में सांसें मिलता है कि किसी से हुजूर ने वो एक दिरहम वापस ले लिया, तो फिर इतनी ज़्यादा बेबरकती हुई कि दोबारा आस्ते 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 वो कम होता हुआ। इससे एक नतीजा मिलता है और उससे सबक क्या है, हम उन चीज़ों का तो शुक्र करते हैं जो अल्लाह ने हमें दी हैं, मगर उन चीज़ों का शुक्र ना करें, वो भी शुक्र करें जो अल्लाह ने नहीं दी, नहीं दी, इसलिए कि किसी मसलहत और हिकमत की वजह से नहीं दी। अल्लाह उसका भी शुक्र जो तूने दिया, उसका भी शुक्र जो तूने नहीं दिया। मैं भी ज़कात किस किस पे बनती है अगर हम ये देखें, क्योंकि देखिए बहुत सारी जगहों पे कोई हमारी अपनी फैमिली में भी ऐसा हो, लेकिन अगर उनको ज़कात कहें तो ऐसा दिल आज़ारी भी होती है, डर भी होता है। जी जी जी। तो क्या ज़कात का कह के देना, तमाम माली वाजिबात में उसूल ये है कि आप कहे बगैर दे दीजिए, तमाम माली वाजिबात। अच्छा, सदका भी जो देते हैं, सदका कह के ना दीजिए, बाद लोग हर्ट होते हैं उससे। और खुद तो कुरान करीम में अल्लाह सुब्हान व तआला ने हुक्म दिया कि ला तब्तुलु सदकात बिल मन्ने वल अज़ा, अपने सदकात को एहसान जतला कर या अजियत दे के ज़ाया ना करो। एहसान जतलाने की कई मिसालें हो सकती है, एक तो ये कि देखिए ये सदका है, दूसरी एक मिसाल ये हो सकती है कि हमने किसी की को मदद कर दी, बाद में हमने उसे कहा ये फला काम मेरा कर देना, उसने कहा मैं नहीं कर सकूँ, कहा याद नहीं हमने क्या किया था आपके लिए। तो ये वो जो एहसान है जो हम जतला रहे हैं या ये वो जो अजियत उसे दे रहे हैं, तो फिर तो वो तो बातिल हो गया। बल्कि कुमैल भाई, मुझे तो कभी कभी ये लगता है कि जब प्यास किसी को लगी हो तो आप ये नहीं कहते कि लकड़ी के प्याले में पियोगे कि चांदी के प्याले में लेके आए या पीतल का हो, प्यास बुझाना मकसद है उस वक्त। इसी तरह जैसे आपने उस कहा कि जब जिंदगी खतरे में है तो फिर बाकी सब चीजें जो है वो कॉल जब चल जाती है उसकी, तो फिर एक भूखा शख्स था कि जो अपने लिए गजा और खाना मांग रहा था, उससे किसी ने पूछ लिया तुम
हिंदू हो या मुसलमानों का, इस वक्त तो भूखा हूँ, तो भूख का कोई नहीं, मतलब नहीं है। और सेहत भी इसी तरह, इसी तरीके से हमारे मजहब में जिस तरीके से उसके लिए सदकात को रखा गया, फिर बाज उमूर में जकात को रखा गया, तो अगर कोई एहसान जितला गया तो पहली बात तो यह है कि हत्ता जकात फितरा जो आखिर में ईद पर वाजिब होगी, इसी तरीके से सदकात, इसी तरीके से, इस तरह से खुम्स कुछ भी आप दीजिए तोहफे के नाम पर दे दीजिए, सबसे बड़ी बात है। खुम्स तो आप हर महीने अगर निकालते भी हैं उसका भी बताएगा, और साथ में बताएगा जैसे मैंने कहा ना कि सदकात भी किन लोगों को नहीं देना चाहिए, जैसे अगर सैयद सैयद को सदका दे सकते हैं, गैर सैयद सैयद को सदका नहीं दे सकते, ऐसे ही जकात के बारे में बताएगा। हाँ, लेकिन उसमें यह है कि अगर वो सदका इतना ज्यादा है कि उसके लिए तौहीन नफ्स का सबब नहीं बनता ये, तो ऐसी सूरत में मुस्तहब सदकात देने के लिए इजाजत दी गई है। जो वाजिब सदका है मसलन ज़कात, वो तो सैयद के लिए नहीं, वो तो खुम्स अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने रखा है कि जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान में वअलमु अन्नमा गनिमतुम, कि जो तुम कुछ कमाते हो वह अन्ना लिल्लाहि खुमुसुहु, उसका एक पांचवा हिस्सा यानी 20% 20% बनेगा खुम्स अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए और फिर मसाकिन के लिए। एक सवाल, अगर हम इस्लामी निज़ाम की या किसी भी इस्लामी ममलिकत की बात करते हैं तो दिस इज़ फॉर श्योर कि उसको फलाही रियासत ही होना होगा ना, इसमें कोई शकूक तो नहीं? बिल्कुल आपके जी इसी तरह जी ऐसे ही। और दूसरी बात ये कि जितना ये शानदार निज़ाम है अगर इस पर ही सही तौर पे अमल हो तो आपको शायद आपके टैक्स सिस्टम की भी उस तरह ज़रूरत नहीं रहेगी जिसकी हम हर बार रिस्ट्रक्चरिंग FBR की करते रहते हैं, वो हो ही नहीं पा रही। ज़कात भी ईमानदारी से दे दिया जाए तो कोई भूखा नहीं मरेगा। तो ये चक्करबाजी जो है, ये मुझे ये लफ्ज़ से ज़रा माफ़ कीजिएगा, हमने अपने बहुत सारे काम जो करने होते हैं उसके लिए हमारे पास 103 अप्रूवल हैं। जब ये जैसे इन्होंने मिसाल दी, जब राह खुदा में होता है, वो मैं कह रहा था जी, और मुझे तो फिर सूरह बकरा ही कि वो बात याद आ जाती है कि गाय हो तो कैसी हो, रंगत हो तो कैसी हो, बूढ़ी हो, तो ये तावीले जो है करेंगे तो ये क्या, आप इन तावीलों के मुतल्लिक क्या कहेंगी? अब आपको नहीं लगता कि हम सारे बड़े बड़े ज़हीन समझदार अपने काम में होते हैं, लेकिन यहाँ जब कहते हो कुछ तजावुज ना हो जाए, ये किस किस्म का रवैया? भाई हम जितने भी ज़हीन हों, हम जितने भी तालीम याफ्ता क्यों ना हों, जितनी भी चालबाजियाँ क्यों ना कर लें, अल्लाह ताला को यानी उससे जब मांगते हैं तो बेहिसाब मांगते हैं, जब उसको देने लगते हैं उसकी राह में तो छुट्टा ढूंढते हैं, तो अगर ये चालबाजियां हम उसके लिए उसके नाम पे कर रहे हैं जिसने हमें अता किया है, तो फिर वो खुद ही कहता है मकरुवा मकरुवा वल्लाहु खैरुल माकिरीन। तो फिर वो जैसे भी इन्होंने मिसाल दी ना कि फिर वो एक दिरहम वापस लिया तो सब खत्म हो गया। बात यह है कि ये जो निज़ाम है ये बड़ा फितरी निज़ाम है। देखिए हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के पास एक बार पैसा आ गया, अब चाहिए तो यह है ना कि कोई और हो तो वो कारोबार में लगाए, लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो चचा हैं, तो अहले बैत के लिए आपने क्या पसंद फरमाया कि चचा आप 3 साल की ज़कात दे दीजिए। अब और किसी को नहीं कहा कि आप आइंदा 3 सालों की ज़कात दे दीजिए, लेकिन उनके पास कसीर माल है तो आप 3 साल की दे दीजिए। इसी तरह जब सदकात आते हैं तो आप अपने ख़ानदान को, अपने अहले बैत को महरूम करते हैं उससे, ताकि कोई ये ना कह सके कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों से लेते हैं और अपनों को देते हैं। अपनों को देने का सिखाया कि आइंदा सालों की भी दे दीजिए। इसलिए हकूमत पर भी, और खुलफाए राशिदीन ने ये किया कि अहले बैत को वो खुम्स करते थे। तो फलाही रियासत तभी होगी जब इसका एहतमाम इस तरह से किया जाए कि एक को खुम्स में रखा जाए, बाकियों को ये ज़कात का रखा जाए। और इस तरह से मैं समझती हूँ कि अगर ये आपस में, जैसे और भी बहुत सारे काम हैं जो हुकूमत नहीं भी करती लेकिन लोग करते हैं, तो ये आपस में भी किया जा सकता है। जैसे टैक्स की आपने बात की ना, हमारे यहाँ तो मसला है ना कि टैक्स रिकवरी नहीं हो पाता, लोग टैक्स देते ही नहीं है, तो ये यहाँ लोगों को भी देखना चाहिए कि आप जब किसी रियासत में रहते हैं तो आपको टैक्स देना है। वही वाली बात है, दिया ये टैक्स वाला आइडिया भी नहीं, वो तो आगे की बात है। अगर आप दे ही ना और आप शिकायत करें, टैक्स हुक्मरान के हेलीकॉप्टर में लगेगा तो कौन देगा? के निजाम पे जब सवाल उठने लगे सियासी प्रोग्राम में, आपका दिल चाहेगा कि मैं खुद कहीं दे, यही एक बात है। अच्छा, इसमें एक बात और भी है कि जकात माल की तो है ही, जिसमें हम बात कर रहे हैं, हदीस में 13 किस्म की जकात आई है। हदीस में दुआ फरमा दीजिए, 13 किस्म, 13 किस्म आजा की जकात, हाँ जी वो सब है। अगर आपकी इजाजत है तो मैं एक एक लफ्ज में सुना दूं आपको जल्दी जल्दी। देखिए, आंखों की जकात है इबरत की निगाह, अल्लाह सुभान अल्लाह। मौला अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इल्म की ज़कात है नशर व इशाअत, जब अल्लाह ने तुम्हें इल्म दिया, ज़कातुल इल्म नशर,
मकाम और मनसब की ज़कात कार खैर कर देना, बुर्दबारी की ज़कात तहम्मुल और सब्र रखना, बुर्दबारी की ज़कात तहम्मुल और सब्र, माल की ज़कात बख्शिश और जूद और सखावत, कुदरत जब अल्लाह ताला ने आपको अता कर दी उसकी ज़कात अदल इंसाफ, इख्तियार इख्तियार की ज़कात अदल इंसाफ, सुभान अल्लाह, ग्रेटर पावर ब्रिंग्स ग्रेटर रिस्पांसिबिलिटी, फिर खूबसूरती की भी ज़कात, इफ्फत और पाक दामन, अल्लाह जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अदा की ज़कात, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने खूबसूरती की ज़कात अदा की थी, इफ़्फ़त और पाक दामनी, कामयाबी की भी ज़कात है, आपको एक कामयाबी मिली उसकी ज़कात है एहसान करना। एक मौके पे मौला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला ने तुम्हें अपने दुश्मन पर गलबा दे दिया है तो उसकी नेमत का शुक्र अदा करते हुए दुश्मन को माफ़ कर दो, ये एहसान करना, ये उसकी ज़कात है, है ना। बदन की ज़कात है रोज़ा रखना, जिस वक्त हम माशाल्लाह रोज़े से, माल और दौलत की ज़कात है हमसायों नेकियों के साथ नेकी करना, सिले रहम करना, तंदुरुस्ती की ज़कात, सेहत की ज़कात है खुदा की इताअत में से सर्व करना, शुजात की ज़कात है जिहाद करना, हाकिम की ज़कात है बेयारों की मदद करना, खुदा की नेमतों की ज़कात है कि उसे उसके नेक कामों में इस्तेमाल करना, मासे में इस्तेमाल करना, ये 13 किस्म की ज़कात है, सुभान अल्लाह, ये पूरा निज़ाम ज़िंदगी है। आपको ये बताऊँ, एक जमाने में जापान से अनोखी पहलवान आए थे, उनका यहाँ वक्रम पहलवान अल्लाह बख्शे, उनसे एक कुश्ती भी हुई थी, तो ये दाव नहीं लगाना होता कि मैं ऐसे करके ऐसे करूंगा तो ये हो जाएगा, किससे दाव लगाएंगे आप, ये तो आपकी तथहीर है, आपके जाहिर की, आपके बातिन की, तो इसमें ना करें चक्करबाजी खुदा का वास्ता, और इंसान इंसान के साथ तो कर ले, वो रब से क्या, तो ना करें, ये कोई वो टैक्स इंस्पेक्टर वाली कहानी नहीं है, ये तो उससे कहीं बढ़ के बात है। मेरे ख्याल एक वक्फे की तरफ बढ़ते हैं, आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। इससे पहले कि मदिया कोई भी बात शुरू करें, मैंने आपको ये बताना था कि हमारे कारी कामरान सोहरावर्दी साहब आज बड़े ताज़ा और खूबसूरत फूल लेकर आए, और उन्होंने कहा इसको आप कहीं रख लीजिए, तो मुझे ही बड़ा अच्छा लगा कि ये फूल अगर ऐसे आपको पेश किया जाए तो कैसा लगेगा, ये अमन का रंग है वैसे आपके लिए होना नहीं चाहिए, मेरा और आपका जो एक चल रहा है सिलसिला, बिस्मिल्लाह, ये लीजिए, अच्छा लगेगा आपको भी बहुत। और वो हमने सुना कि गुलाब का जो फूल है उसकी खुशबू की जो नस्बत है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकअल्लाह नूर भाई, जज़ाकअल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, और इतनी खूबसूरत खुशबू आ रही है, और आज हमारा जो गुलदस्ता है आज यहाँ पर उलमाएदीन का, ये भी आज और खूबसूरत हो जाएगा, क्योंकि आज हमें अल्लामा शहंशाह हुसैन नकवी साहब ने भी ज्वाइन किया है, और आज हम उनसे भी सवाल से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, आपको बहुत बहुत खुश आमदेद कहते हैं। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, आपको भी बहुत सी सलामतियाँ आपके लिए हों, दुआएँ आपके लिए, मोहब्बत, जज़ाकुमुल्लाह बिल खैर। अल्लामा साहब, आज हम खुसूसी तौर पे बात कर रहे हैं सदकात और ज़कात के हवाले से, और ब्रेक पर जाने से पहले भी बहुत खूबसूरत तरीके से हदीस मुबारका से कुमैल मेहदवी भाई हमारे साथ मौजूद, उन्होंने बताया कि 13 चीज़ जिन पे जो ज़कात है तो वो ज़कात क्या बनती है वो बताया, लेकिन मुझे ये बताएं ये जो ज़कात हम देते हैं, सदका तो हम किसी भी ज़रूरतमंद को दे देते हैं दिल में नियत करके, लेकिन जो ज़कात हम देते हैं इसके मुस्तहिकीन कौन है? माली ज़कात वो तो 9 चीज़ों पर है, लेकिन जो ज़कात की अकसाम है वो 13 जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा एक तो सारे मेहमानों को जो वहाँ तशरीफ़ फरमाए हैं, अल्लामा साहब हैं, सारिम भाई हैं, और हमारे अजीज नाथ खान हैं, और नूर भाई, आप और आपकी सारी टीम को, और पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया को बहुत बहुत सलाम, और माह मुबारक रमज़ान की बरकतें, रहमतें, मगफ़रतें जो अल्लाह ने इस महीने में इरादा किया है, उसने तय किया है, उसके हुसूल के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा हुसूल के लिए सब के लिए दुआएं। ज़कात आपको मालूम है कि माल की पाकी, और बाज़ औक़ात फितरा जो ईद होता है उसके लिए उसको बदन की पाकी का उनवान करार दिया गया है। हमारे ये मुज़क्का और तज़किया के ख़ानदान का लफ्ज़ है, जब जानवर को ज़िबह किया जा रहा होता है तो उसको भी कहा जाता है कि ये इसका तज़किया कर दिया गया, इसको मुज़क्का कर दिया गया जब ज़िबह किया जा रहा होता है उसे, तो कोई चीज़ पाक हो जाए, कोई चीज़ काबिल इस्तेमाल हो जाए, और वो तो उसे और वो हलाल हो जाए और जायज़ हो जाए, उस ख़ानदान में उन मफाहीम में इस लफ्ज़ को इस्तेमाल किया जाता है। ज़कात की शरई अहकामात हैं, जैसा कि मौलाना ने यकीनन बयान फरमा दिया है कि देखना होगा कि ज़कात के मसारिफ़ क्या हैं, किन किन को ज़कात दी जा सकती है,
और ज़कात का निसाब है, उन 11 चीज़ों के ऊपर हर एक की अपनी मकदार है, एक उसका पैमाना है, उस के मुताबिक ज़कात निकाली जाएगी। फिर जिन्हें ज़कात दी जा रही है तो ये याद रहे कि सादात के लिए ख़ास अहकामात अलहदा हैं और पूरी उम्मत के लिए अलहदा हैं। तो ज़कात का मसरफ़ जो है वो सादात को, क्योंकि खुम्स का उन्वान करार दिया गया है, उनके लिए नेकियों और उनके लिए माली तआवुन का उन्वान करार दिया गया है, लिहाजा ज़कात सादात को उससे दूर रखा गया है। और ज़कात देखिए अजीब इसके अंदर पैगाम है, जो मसारिफ़ ज़कात हैं उनमें एक उनवान मुअल्लफ़तुल क़ुलूब का उनवान है, यानी उन लोगों को भी ज़कात दी जाएगी कि जिनके दिल मुसलमानों की तरफ मोड़ना मकसूद हो। यानी अब आप देखिए कि अगर गैर मुस्लिम को ज़कात देनी है तो उसका एक सबब यह है कि वो मुसलमानों से मोहब्बत करें, मुसलमानों से प्यार करें। ये जो माली खिदमात हैं, आज ही नहीं बल्कि हर ज़माने में इंसान की जो ज़रूरियात हैं उसकी खातिर तो वो बहुत कुछ अच्छा भी कर बैठता है और बहुत कुछ बुरा भी कर बैठता है। अगर माश और इंसान का रिस्क जो है वो मुशख्खस होगा और मुय्यन होगा और उसके लिए उसको वसाइल फराहम किए जा रहे होंगे तो उसकी ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी, अमन अमान रहेगा, चैन रहेगा, घर में सुकून रहेगा, इख्तलाफात झगड़े और हत्ता सियासी और मजहबी तनाव खिंचाव से भी माशरा महफूज रहेगा। तो ज़कात के मसारिफ में जहाँ मुअल्लफतुल क़ुलूब उन लोगों को ज़कात दी जाएगी जो गैर मुस्लिम हैं, तो मेरा सवाल यह है कि जो आपस में मुसलमानों के दरमियान ज़कात का इस्तेमाल है उससे कितने फ़ायदे होने हैं। मैं आपके तवस्सुत से ये भी कहना चाहूँगा कि हम इंसानी बुनियादों पर अगर इस्लामी तालीमात को मुरत्तब करें और सोचें और उसमें से तलाश करें कि इस्लाम का असली उन्वान इंसान है और वो इंसान को अहमियत देना चाहता है, इंसान को कदर की निगाहों से देखता है और इंसान की जो जो उसकी जो जो माशरा है उसको परवान चढ़ाना चाहता है। हमें इसमें कोई बहस नहीं है कि किसका क्या मसलक, क्या मकतब है, क्या उसकी सोच है। इंसानी बुनियादों पर मुझे खुशी हो रही है, सारिम भाई की बड़ी खिदमात हैं और इनकी एक पूरी हिस्ट्री है इनकी इस पूरे खानवादे की, कि ये जिस अंदाज से हम और इस तरह और इदारे भी इस शहर के अंदर, मैं भी खुद एक फलाही इदारा AQT के नाम से और उससे पहले भी एक इदारा बनाकर हमने छोड़ दिया। तो इंसानी बुनियादों पर जो खिदमात का एक जायका है, एक लुत्फ है, एक मज़ा है, वो शायद ही किसी चीज़ के अंदर पाया जाता हो। जब आप इस सोच से बालतर होकर कि ये मेरी ज़बान नहीं बोलता, ये मेरी तरह होलिया नहीं रखता, बल्कि आप सिर्फ ये सोचते हो कि ये इंसान है और इंसानी जो मसाइल और मुश्किलात और मादी उलझने हैं उसकी हमें दूर करने के लिए अल्लाह ने हमें जो तरीक़े दिए हैं उनको हम अपनाना चाहिए, हमें उसे अपनाना चाहिए। माह मुबारक रमज़ान में ज़कात का क्योंकि ज़्यादा कि किस उम्र से हम पर ज़कात वाजिब हो जाती है? मैंने सवाल नहीं सुना, दोबारा फरमाएंगे। मैं जानना चाहती हूँ कि क्या कोई उम्र की भी इसमें कैद है कि क्या उम्र है कि जिससे फिर आपको ज़कात देना शुरू कर देनी चाहिए? नहीं, उम्र की कोई कैद नहीं है, साहिब निसाब होना ज़रूरी है बस। अब वो किसी भी उम्र का हो, अगरचे वाजिबात के लिए बलूगत शर्त है, अगर ये माना आपके मुराद है तो हाँ उसके लिए बलूगत शर्त है, उसके लिए रुश्द शर्त है, लेकिन बलूगत के बाद किसी उम्र और किसी से 9 साल की शर्त नहीं है जी। अच्छा, जैसे अब आपने उम्र का और साहिब निसाब का बता दिया और मुज़क्का का भी आपने जिक्र किया, तो इसका मतलब अगर आप वो अदा नहीं करते तो वो आपका माल, जैसे कुर्बानी का भी आपने जिक्र किया, वो फिर पाक और साफ नहीं होगी, इज इट क्लियर? नहीं जी, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, उसको खुद इसको इस्तेमाल करना जायज़ नहीं होगा। फ़र्ज़ कीजिए कि निसाब इतना टन गंदुम है तो इतना मन गंदुम निकालना, इतना किलो, अब अगर वो नहीं निकाला है तो बाकी जो इसका हिस्सा बनता निकालने के बाद ये उसे इस्तेमाल नहीं कर सकता, उसको इस्तेमाल करना इसके लिए जायज़ नहीं होगा। बिल्कुल ठीक।
एक सिर्फ रवैये की आपकी तरफ चाहूँगा कि आप ज़रूर वो फरमाइए कि हम ज़िंदगी में अपने जो बहुत सारे फैसले करते हैं ख़रीदारी के हवाले से, खाने पीने के हवाले से, वहाँ हम इतने हिसाब किताब पर ध्यान नहीं देते, लेकिन जब ये आता है तो वो 2.5% नहीं भाई, इससे ज़्यादा ये ना हो। आपको क्या लगता है, ये हम कोई बहुत ओवर स्मार्टनेस प्ले करते हैं या ये कुछ अच्छी बात है, या आप क्या कहेंगे? आप तो माशाल्लाह इतना इंटरेक्शन है आपका खलकत के साथ और लोगों के साथ, इस रवैये को कैसे देखते हैं? देखिए नूर भाई, इंसान जो है ना वो निस्यान के ख़ानदान का लफ्ज़ है। हम लोग भूलने का हमारे अंदर अल्लाह ने पुर्जा रखा है, हम भूल जाते हैं। बार बार तज़क्कुर की ज़रूरत है, बार बार झंझोड़ने की ज़रूरत है। वो तलकीन पड़ी जाती है मुर्दे को, इस्माए फहम बोला जाता है। मैं कहता हूँ माह मुबारक रमज़ान मुसलमानों को ख़ास तौर पर इस्माए फहम बोलने का महीना है। सुनो समझो, सुनो समझो। 12 महीनों में एक महीना ऐसा है जो हमें पूरे 12 महीनों के लिए दोबारा से तैयार कर देता है। इस महीने में अगर हम कुछ प्रैक्टिस करना शुरू हो जाएं, इस महीने में अगर हम कुछ अच्छे काम करना शुरू हो जाएं, अपने ऊपर गौर करें, अपने माशरे पे गौर करें, ये रोज़े का फ़लसफ़ा क्या है? भूख लगेगी तो आपको भूखों का एहसास होगा, प्यास लगेगी तो आपको पता चलेगा कि पानी की कितनी कदर है। इसी तरह आपके पास अगर अल्लाह ने माल दिया है तो आपको उन गरीबों और मिस्किनों के लिए आपको वो अपने माल में से वो हिस्सा जो शरई हिस्सा है, यानी आपको एहसान नहीं कर रहे किसी के ऊपर, यानी ज़कात अदा करके किसी पर कोई मेहरबानी नहीं फरमा रहे, बल्कि अपने ऊपर मेहरबानी कर रहे हैं कि आप अपने माल को पाक। जी जी पूरा एक रिफ्रेशर कोर्स हो जाता है साल का, इसका मतलब रमजान मुबारक। लेकिन साथ में ये भी बताएगा कि क्या जो इसमें ज़कात है, क्या वो रमज़ान के महीने में या फिर थ्रू आउट द ईयर आप अपनी ज़कात निकाल सकते हैं? क्योंकि यूजुअली हमने लोगों को देखा है कि वो रमज़ान मुबारक का वेट करते हैं। ये गलत फहमी है, ज़कात के लिए माह मुबारक रमज़ान ही नहीं है, बल्कि जब साहिब निसाब हो जाए, जब उस पर ज़कात वाजिब हो जाए, वो चाहे कोई महीना हो और कोई दिन हो, उसे ज़कात निकालनी होगी। हम क्योंकि थोड़े से समझदारी ज़्यादा, जैसे अभी नूर भाई ने एक इशारतन कहा कि कुछ ज़रा ज़्यादा समझदारी का मुजाहरा कर रहे होते हैं कि माह मुबारक रमज़ान में ज़कात भी दे देंगे, और क्योंकि इस महीने में सदका खैरात देना, ज़कात देना, नेकियाँ करना, इबादत करने का सवाब और महीनों से ज़्यादा है, तो हम शायद डबल फ़ायदा लेना चाहते हैं। यानी ये एक राइज सा हो गया है, एक मशहूर सी हो गई है बात, एक उमूमी एक फ़िज़ा ये बन गई है कि माह रमज़ान में ही ज़कात निकालनी है, जबकि माह रमज़ान में ज़कात निकालना वाजिब नहीं है। हर उस वक्त में ज़कात निकालना वाजिब होगी जब वो साहिब निसाब हो जाएगा और उसको ज़कात उस पर वाजिब हो जाएगी। जी अच्छा कुमैल भाई, अल्लाह पाक ने जैसे हमने बताया कि नमाज़ कायम करो, तो उसके फ़ौरन बाद ज़कात की बात की है। हम नमाज पे तो बहुत सख्ती भी करते हैं और बच्चों से कहते हैं कि बच्चों ने पढ़नी है और अव्वल वक्त में पढ़ने तो ज़्यादा बेहतर है, ये ज़कात का अव्वल वक्त क्या है? ज़कात का अव्वल वक्त वो ये कि जब साहिब निसाब हो जाए। जी जैसे फरमाया साहब ने कि जब आपका हो लोगों से पूछे खुद अपने लिए। लेकिन बढ़िया, देखिए मैं अब आपको एक बात, संजय भाई आपको शामिल करते हुए, हम अक्सर ये कहते हैं खबरदार कैमरे की आँख देख रही है, वो इधर से जाओ इधर से जाओ। तो आप जब मुसलसल ताल्लुक में हैं किसी इनकम टैक्स ऑफिसर से कता नज़र, FBR से कता नज़र, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जब आपको दे रही है और आपको भी मालूम है, तो आपको वो उसको लौटाना है। और सबसे बड़ी बात ये कि ये हक है उसका जिसको आपने वापस कर रहे हैं, वो आपने जैसे फरमाया इसमें एहसान का तो कोई सवाल ही नहीं है। संजय भाई मैं ये ठीक बात है? जी बिल्कुल सही फरमाया आपने। देखिए ये ज़कात के हवाले से जो अभी मेरी बहन मदिया नकवी फरमा रही थी, जो कुरान मजीद में अल्लाह ने बार बार नमाज के साथ अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात का हुक्म दिया है, एक तो मैं यहाँ एक इल्मी बहस की तरफ इशारा करना चाहूँगा कि ज़कात या मुतलक़ सदक़ात मुराद ली गई है, जहाँ अकीमुस्सलात के साथ ज़कात का जिक्र आया है, ये मुतलक़ सदक़ात है, उसमें ख़ास निसाब वाली ज़कात नहीं है कि वो चंद चीज़ों के ऊपर इतना निसाब इतना मकदार हो जाए तो फिर ज़कात दी जाएगी, नहीं, ये जो हम रोज़ाना आते जाते सदका दे रहे होते हैं ये ज़कात, ये भी ज़कात है। हालत एक ख़ास कैफियत में ज़कात देना और एक ख़ास माल पर ज़कात देना और एक मुतलकन ज़कात देना, तो ये जो मुतलकन कुरान में जो बार बार नमाज के साथ ज़कात का मुतालबा किया गया है, ये मुतलक़ सदक़ात मुराद है। हालत रुकू में मौला अली अलैहिस्सलाम ने जो ज़कात दी है, क्योंकि वह हम राकेउन वह जो कुरान मजीद में इरशाद हो रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लदीना आमनू वल्लदीना युकीमूना सलात व युतूना ज़कात व हम राकेउन। वो हालत रुकू में जो ज़कात मौला अली ने अंगूठी दी, या हमारे बिरादरान अहले सुन्नत फरमाते हैं कि आपने अपनी आबा गिरा दी थी जब फ़कीर ज़कात मांगने के लिए और सदका मांगने के लिए और मस्जिद में माल और सवाल करने के लिए आया,
तो अमीर मोमिनीन ने अपनी आबा गिरा दी और वो ले गया, या हज़रत ने अपनी अंगूठी दे दी। तो हालत रुकू में जो ज़कात मौला अली से मुतालिक इस आयत का ताल्लुक है शान नज़ूल के हवाले से, तो वो ज़कात ये निसाब वाली ज़कात नहीं है कि जब वाजिब होगी जब देंगे, या इतना मकदार जौ गंदम खजूर किशमिश गल्लाते अरबा और अनाम सलासा होंगे तो सोना चांदी होगा और ख़जाना होगा, तो इन चीज़ों के ऊपर ज़कात निकाली जाएगी। लेकिन नहीं, ये जो कुरान में बार बार नमाज के साथ ज़कात है, ये मुतलक ब्रेक की तरफ बढ़ना है और अल्लाह आपको नूर सेहत से नवाजे और माशाल्लाह नजरे बद से महफूज रखे। जज़ाकुल्लाह बिल खैर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह मुलाकात, और हम मुंतजर हैं आपसे मिलने के लिए भी। छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद कुमैल भाई ने कुछ ऐड करना था उनसे पूछेंगे, लेकिन छोटी सी ब्रेक के बाद कहीं में जाएगा नूर भाई ने भी ज्वाइन करिए, ब्रेक के बाद मिलते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और ब्रेक के बाद हमें, इनफैक्ट ब्रेक से पहले ही हमें मुफ्ती नूर रहमानी साहब ने भी ज्वाइन किया था, और ब्रेक के बाद हमें और हमारी बड़ी प्यारी हस्तियां हैं, लोगों की बहुत खिदमत करती हैं, सारी में तो हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन आज फरजाना जी और उनकी बेटी यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि तमाम कराची के लोग जानते हैं, बल्कि इनफैक्ट वो लोग जो कि पूरे पाकिस्तान में रहते हैं वो जानते हैं कि बिनते फातिमा फाउंडेशन ये है वो चला रही है, और कितनी प्यारी माओं को जिन्होंने बचपन में हमें अमा दी थी, ऐसी बहुत सारी माओं को इन्होंने अपने घर में अमा दी हैं, हम उनसे बात भी करेंगे। लेकिन पहले, क्योंकि नूर भाई को जाना भी है, और नूर भाई आज का जो टॉपिक है वो आपको मालूम है कि वो ज़कात है, खुम्स है, सदकात हैं, तो इससे मैं चाहूँगी कि आप भी अपना उसमें प्लीज़ ऐड कीजिए। نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول ہم سب کے آقا ہم سب کے مولا تاج دار مدینہ حضور محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھیں صدقات دو قسم کے ہوتے ہیں ایک ہوتا ہے صدقہ واجبہ ایک ہوتا ہے صدقہ نافلہ صدقہ واجبہ میں زکوٰۃ ہے اور فطرانہ یا فطرہ और नाफिला के अंदर जो भी आप अल्लाह सुबहाना व ताला की महब्बत में आप देते हैं, क्योंकि सदका है सदका से सच्ची नियत से अल्लाह सुबहाना व ताला की महब्बत में अता कर देना, वो इल्म हो, वो माल हो, वो मशवरा हो, वो कुछ भी आप अल्लाह सुबहाना व ताला की बारगाह में अल्लाह के लिए अता करेंगे वो सदका है। तो वाजिब फ़र्ज ही होगा। हाँ अच्छा, देखिए हमारे यहाँ फ़र्ज वाजिब सुन्नत इस तरह होता है। अहनाफ के नज़दीक फ़र्ज़ और वाजिब है, बहुत सारे जो फुकाहा हैं उनके नज़दीक फ़र्ज़ और वाजिब बराबर में आता है। जब वो वाजिब बोलते हैं तो उससे मुराद वो फ़र्ज़ लेते हैं, ठीक है, सही है, मुराद फ़र्ज़ मुराद लेते हैं उससे। अच्छा, तो अब सदका वाजिबा, अब यहाँ एक सवाल चल रहा था। अच्छा, मैं पहले एक हदीस बयान कर दूँ कि जो मकदार होती है वो किस तरह है, किस लेवल से है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है और इसको रिवायत करने वाले मौलाए कायनात सैयदना अली हैदर कर्रार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो कहते हैं, अल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम शायद फरमाया कि दरहम और दिनार दो लफ्ज़ इस्तेमाल किए, और आपने फरमाया कि इशरीना दिनार मियातैनी दराहिम, यानी 20 दिनार होंगे तो उसका निसफ और 200 दराहिम होंगे तो उसका पाँचवा हिस्सा। दिनार उस ज़माने के अंदर जो मशहूर था वो सोना था, ठीक है, तो फिर उलमा ने लिखा कि 7.5 तोला जो उसकी रकम बनती है, ठीक है, वो और चांदी के हवाले 52.5 तोला चांदी। अब यहाँ भी ब्रेक के दरमियान बात कर हो रही थी कि किसको देना चाहिए सबसे पहले, तो कितना देना चाहिए 2024 में, ज़रा आसान अब डॉलर पाउंड में भी कर लें तो हो जाए। देखिए एक बात देखिएगा, सोना चांदी माले तिजारत आप उसमें से आप देंगे करेंसी, ठीक, 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी, मगर अब फुकाहा ये मसला इस्तेमाल करते हैं क्योंकि चांदी और सोने के अंदर बहुत ज़्यादा गैप है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है जी, जी। तो अब तकरीबन 52.5 तोला चांदी आज के रकम 1,36,000 रुपये बनती है। वो सैयदना अली हज़रत कर्रार की वो हदीस मुकम्मल कर लो, ठीक, सैयदना अली हज़रत कर्रार रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जिसके पास 20 दिनार हो वो उसका निस्त दे, और जिसके पास 200 दराहिम हो वो उसका पाँचवा दे, और फिर फरमाया कि हौलाने हौल 1 साल मुकम्मल होने के बाद। अब यहाँ से कई चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, एक तो ये कि सोना और चांदी पर ज़कात होगी और 1 साल मुकम्मल होने पर ज़कात होगी। मिसाल के तौर पर एक शख्स 5 लाख रुपये माहाना कमाता है, ठीक है, समझिएगा, 5 लाख
कमाता है, मगर उसकी ज़रूरियात में से उसके पास 4.5 लाख या 4,75,000 रुपये खर्च हो जाते हैं, 20-25,000 बचते हैं और पूरा साल उसके पास 1 लाख भी रकम नहीं मौजूद होती, तो इस शख्स पे ज़कात नहीं होगी। अच्छा, ज़कात उस पर होगी हौलान हौल एक, यानी 1,36,000 रुपये दो मुहर्रम दो रबी अव्वल को उसके पास हैं और अगले साल दो रबी अव्वल तक उसके पास 1,36,000 रखे रहे। अब इसमें इजाफा होता रहा, 10 लाख हो गए, 10 करोड़ हो गए, तो जब वो अगले साल ज़कात देगा तो जो उसके पास मजमूई तौर पे जो उसके पास पैसा होगा उसमें से वो 40 में को तकसीम कर देगा। तो गाड़ियाँ जो खरीदता रहेगा, वो मोटरसाइकिलें खरीदेगा, वो मतलब वो ज़रूरतों में आएगा। बड़ा अच्छा सवाल है। देखिए, अब यहाँ नियत है, अब प्लॉट ले लें, यहाँ नियत है, आप सुन, बल्कि मेरे ख्याल नियत ही सब जगह है शायद। आप देखिए, यहाँ प्लॉट है, ठीक है, अगर आपके पास प्लॉट है, आप इसमें रहते हैं, आपने अपने लिए प्लॉट्स लिए, नियत बेचने की नहीं है, ध्यान में रखिएगा। आपने 10 प्लॉट ले लिए, 10 गाड़ियाँ ले ली, तो उस पर ज़कात नहीं, ठीक है। आपने ख़रीदने के लिए और बेचने के लिए गाड़ियाँ ली, आपके पास शोरूम है या आप प्रॉपर्टी का काम करते हैं, अब उस पर ज़कात होगी, उसको आपने ज़कात देनी होगी, उसकी जो मार्केट वैल्यू होगी उसको आप 40 से तकसीम कर देंगे, यानी कुल रकम का 40 से तकसीम कर देंगे तो 2.5% बनता है, वो आप देंगे हौलान हौल। अब तो यहाँ साथ साथ भी निकाल सकते हैं ना? हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा है, इसको किस्तों में भी निकाल सकते हैं और पैसा मुकम्मल हो, यानी कि 1 साल मुकम्मल होने पर भी दे सकते हैं। दे सही मेहरबानी। अच्छा, ये अब मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि किन को देना चाहिए, बहुत ज़्यादा जिस तरह अभी बात चल रही थी और कुरान मजीद फुरकान हमीद ने 8 मसारे बयान किए हैं। जी, मैं ये समझता हूँ कुरान मजीद फुरकान हमीद, जब हम सूरह बकरा पढ़ते हैं, लैसल बिर्रु अन तुवल्लु वुजूहकुम, इसमें आए हैं वो आतल माल लहुब्बिह ज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन। ज़कात किसको दे सकते हैं और किसको नहीं दे सकते, ये एक छोटा जुमला आप समझ जाएंगे तो आप आसान हो जाएगा। अपनी असल को और अपनी नस्ल को ज़कात नहीं दे सकते। असल यानी कि आपके वालिद, आपकी वालदा, आपके दादा, परदादा, नाना, नानी, ये हो गया आपकी असल, आप उनकी असल से। नस्ल में आपका बेटा, आपकी बेटी, आपका आपकी पोता, आपकी पोती, आपकी नवासी, इनको नहीं दे सकते। इसी तरह मियाँ बीवी एक दूसरे को ज़कात नहीं दे सकते। अब ज़कात किन को देना बेहतर होगा, अब जहन में एक उसूल रखिएगा, वह आतल माला अला हुब्बिही ज़विल क़ुरबा, यहाँ आप इस तरह बात करें तो ज़विल क़ुरबा में सबसे पहले आपके बहन भाई आ जाएंगे, अगर वो बहुत गरीब हैं, आपके चचा, ताया, फूफा, ये ख़ानदान, उसके बाद ननियाल, मामू, खाला या इनका ख़ानदान, आप इनमें से देखेंगे अगर कोई ज़रूरतमंद है तो आप उनको अता करेंगे, उसके बाद रिश्तेदार हो गए आप उनको देंगे, ये इस तरह रखेंगे। अब ज़कात का एक फ़लसफ़ा हमारी है जी, जिस तरह बात बयान किए गए कि माल की तथहीर के लिए, मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह सुबहान व तआला जो बार बार हुक्म दिया वो इसलिए दिया कि ये माल चंद लोगों के पास जमा ना हो, बेशक, बल्कि ये सोसाइटी के अंदर सर्कुलेट करता रहे। करेक्ट। और जब जिस तरह बॉडी के अंदर एक जगह ब्लड अगर रुक जाए, उसकी सर्कुलेशन ना हो तो वो नासूर बन जाता है, इसी तरह पैसा अगर चंद बन जाती है, हाँ, इसी तरह वो पैसा चंद अफराद के अंदर मौजूद रहा तो पूरी सोसाइटी को डिस्ट्रॉय कर देगा, जो इस वक्त कर रहा है, जो कर रहा है। अच्छा, होना ये चाहिए, हमारे ही होता है कि 1,000 इनको दे दो, 2,000 इनको दे दो, 3,000 इनको दे दो। अगर आप फ़लसफ़ा देखें ज़कात का, यह ज़कात का फ़लसफ़ा ये था सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के दौर में, सैयद उमर ख़त्ताब ने इनको बाकायदा इसको बहुत अच्छी तरीके से इसको पूरी सोसाइटी के अंदर डेवलप किया। किस तरह किया कि आपने लोगों को कारोबार करना शुरू कर दिया, चंद साल के बाद मिल्लत इस्लामिया में खासतौर पर मदीने के अंदर ज़कात लेने वाला नहीं, ज़कात देने वाला। जी जी, अगर फॉलो अभी तो होगा, अगर प्रॉपर तरीके से, मैं अगर साहिब निसाब हूँ तो मैं ये देखूं कि मेरे नज़दीक कौन है, या जिस तरह के जो लोग काम कर रहे हैं, जिस तरह हमारे सारे भाई हैं, हमारी फैजानाबाजी आई हैं, हमारी इस तरह के लोग हैं, हम उनको देखते हैं, उनको दें, लेकिन जिनको आप जानते हैं सबसे पहले उनका हक है, आपके रिश्तेदारों का सबसे पहला हक है। अच्छा कुमैल भी, आपकी बात ऐड करना चाहते हैं, फिर मैं फैजाना जी के पास जाऊंगी, ब्रेक पर जाने से पहले आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे। जी, मैं इसको बड़ा सादा कर दूँ, देखें सदका हदीस शरीफ में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इससे पहले कि बंदे के हाथ में पहुंचे अल्लाह के हाथ में पहुंच जाता है। तो सबसे बात यह है कि जब आप देते हैं इसको क़ुर्बतन लिल्लाह, तो इसमें ये नहीं देखा जाता कि आप कितना दे रहे हैं,
अल्लाह ताला ये देता है किस में से क्या दे रहा है कोई, पांच रोटियां भी है ना, पांच रोटियां दी गई हैं सदके के तौर पर। वहीं युतइमून तआम अला हुब्बिहि मिस्कीना व यतीमा वसीरा, बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के घर से पांच रोटियां गई हैं, उसका कसीदा आज तक कुरान में मौजूद है। तो एक अंगुष्ठरी गई है तो इन्नमा वलियुकुमुल्लाह की आयत आज तक कुरान में मौजूद है। एक आयत नाजिल हुई थी अल्लज़ीना युनफिकून अमवालहुम बिललैल वन्नहार सिर्रन वअलानिया, मौला अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के पास चार दिरहम थे, एक रात में दिया, एक दिन में दिया, एक छुपा कर दिया, एक जाहिर करके दिया। तो आयत नाज़िल हुई कि कुछ लोग हैं कि जो रात में देते हैं, दिन में देते हैं, छुपा के देते हैं, जाहिर करके देते हैं। तो जो कुछ जिसके पास है वो अल्लाह सुबहानहू तआला की राह में आगे बढ़ाए, फिर जब वो साहिब निसाब हो जाता है। फ़कत एक उस बात के साथ कि फ़िक्र जाफ़िया के मुताबिक मिसाल के तौर पर यह कि जैसे हज़रत ने बात की थी कि 10 प्लॉट हैं, 10 गाड़ियाँ हैं, अगर उसके अपने ज़ेर इस्तेमाल है तो ज़कात उस पर नहीं है या खुम्स नहीं है। हमारे यहाँ पर जो उसका एग्जेम्पशन है फ़कत वो एक घर का है, यानी जो ज़रूरत का घर का, जो अपना आपका लिविंग हाउस, जो अपना लिविंग हाउस है, जो एक ज़रूरत का है, फ़कत वो एक एग्जेम्पशन है। जो आपके ज़रूरत का है एक घर पर नहीं है, दूसरा जो आप लेते हैं किराए के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, उस पर है। ये 10 गाड़ियों वाली बात में भी ज़रूरत का देखिए, अगर किराए की नियत से लिया है तो उस घर पे ज़कात नहीं होगी, पैसा जो आएगा वो एक साल रखा रहेगा उस पर ज़कात होगी। वही किराया बात वही हो जाएगी। अगर गाड़ी अगर आप खरीदने के लिए, नूर रहमान साहब मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि ये आज 16 हो गई, 17 हो गई, 17 हो गई नहीं, हाँ 16 2024 आज 17 है, 17 हो गई। अच्छा जी, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का एक हम एक शानदार नमूना है इस वक्त पाकिस्तान, ठीक है। गरीब गरीब से गरीब तर हो रहा है, अमीर अमीर से अमीर तर हो रहा है, और हम ये जो मसाइल बताने की कोशिश कर रहे हैं तो ये गड़बड़ कहाँ हो रही है? हुब्बे माल बढ़ रही है या नहीं, हुब्बे जाब बढ़ रही है या नहीं, दिल पे क्यों हाथ पड़ता है जब अल्लाह की राह में देने का आए? आप क्या कहते हैं इससे कतई नज़र के हनफी सिलसिले में क्या कहा जाता है, फिका जाफरे में क्या जाता है, होता क्या है, ये माल पे हाथ क्यों पड़ता है? जुमला है ना, सुनी, हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते, अल्लाह की नहीं, हम नबी की जात को मानते हैं, नबी की बात को नहीं मानते, ठीक है। हमें नबी इस्लाम की जब बात से मोहब्बत होगी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज क्या है, सहाबे कराम रज़ियल्लाहु तआला का अंदाज क्या है, अहले बैत अतहार का अंदाज क्या है। हम मदीने के अंदर जाते हैं तो हमें मदीने में बांटने वाला नजर आता है। सबसे बड़ा इस कौम का मसला है, हम हक लेना जानते हैं, हक देना नहीं जानते, नहीं, लेकिन हम तो इसमें बहुत अच्छी है, पाकिस्तानी कौम दुनिया भर में जानी जाती है, लेकिन मामलात का जब मसला आता है नबी की, तो ये जो घुमाओ फिराओ है ना, ये बड़ा वेरी कंफ्यूजिंग। मैं वो वाला फतवा ढूंढ लूं जो मुझे फायदा इधर से दे दे, मैं ये करना है तो वहां से मैं ये हो जाऊँ, वहां से मैं ये हो जाऊँ, ये रवैया क्या है? अच्छा मैं बता दूं, जब आप एक फिकी बात की, देखिए डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स होते हैं, वो सारा आंखों पे बिल्कुल जी, और वो उम्मत के लिए बाइसे रहमत होते हैं। यकीनन इख्तलाफ तो है, मुखालफत नहीं है, बस बाइसे रहमत। हाँ, जी जी, इख्तलाफ हो जी, लेकिन उसमें शदीद तनाव ना हो। जी जी, हमारा मसला यह है कि हम कुरान मजीद फुरकान हमीद की जब बात करते हैं तो कुरान दरअसल उसूलों का नाम है। कुरान क्या कह रहा है? सच बोलो। कुरान कह रहा है झूठ से बचो। कुरान कह रहा है यतीमों का हक दो। कुरान कह रहा है बेवाओं की मदद करो। वतआवनु अलल बिर्री, कुरान कह रहा है जो नेक काम कर रहे हैं उनके मददगार बन जाओ। कुरान मजीद फुरकान हमीद जो मक्की सूरतें हैं उनका पूरा मज़ामीन ही मुआशरत पर है, सोसाइटी को डेवलप करने पर है, इंसानियत पर है। हमारा मसला यह है कि हम कुरान मजीद फुरकान हमीद को समझते नहीं है, अगर समझते हैं तो अमल नहीं। तो फिर स्कैंडिनेवियन मुमालिक वेलफेयर स्टेट अच्छी कैसे बन रहे हैं? ये आपका बड़ा अच्छा सवाल है, आप जरूर सुनिए। इसकी वजह यह है, कुरान पूरी आलम इंसानियत, यकीनन जो कुरान के उसूलों को लेगा, याद रखिएगा, जो कुरान के उसूलों को लेगा, अब मुस्लिम और काफिर की तमीज नहीं है, जो कुरान के उसूलों को लेगा वो कामयाब होगा। इन्ना अल्लाह यरफा बिहादिल किताब, इस किताब को जो थामेगा अल्लाह ताला उसको रफा अता फरमा देगा। और आपने बड़ी अच्छी बात की कि मुस्लिम और गैर मुस्लिम नहीं है, उसूल है। आपने कहा कि नबी को मानते हैं, नबी की नहीं मानते, और ये कोई मिसाल आज की नहीं है, ये अगर नबी की मान भी लेते तो ये करबला का जो वाकया है ये कभी रोनुमा ही ना होता, कि अगर नबी की मान भी लेते कि नबी ने क्या कहा है, बस नबी को मानते और आगे नबी की नहीं मानी। अच्छा जी, हमारे साथ क्योंकि फ़रज़ाना जी मौजूद हैं और हमें बहुत ज़्यादा अजीज़ भी हैं, हम कई दफ़ा अपने प्लेटफॉर्म से उनके पास, जी जी, हम अब नूर भाई को जाना है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकुमुल्लाह बिलखैर। आपका आना भी खैर हो और आपका जाना भी खैर, जज़ाकुमुल्लाह। तो आपसे इतनी बार हमारे लोग जो हैं वाकिफ़ भी हैं फ़रज़ाना जी, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगी कि आप अपना ज़रा
چند مختصر الفاظ میں اگر آپ بنت فاطمہ کا اپنا سفر تھوڑا ہمیں بتا دیجیے. ہم تو جانتے ہیں, میں تو کون نہیں جانتا, اور میں نے اتنی بار آپ کے پاس آ کے شوز بھی کیے, اور اتنی ماؤں کو آپ نے اپنی ماں کا یہی سلسلہ ہے کہ اللہ کو راضی کرنا. اور میں یہ چاہتی ہوں, میں یہ سوچتی بھی ہوں کہ جس طریقے سے بھی آپ کرنا چاہو, اللہ کو راضی کرنا چاہو, وہ کر سکتے ہو. میں یہ دعا مانگتی تھی کہ یا اللہ مجھے چار دیواری میں وہ کام دے جو کوئی نہ کر سکتا ہو. میں نے صرف اللہ کو راضی کرنا ہے, کیونکہ میں جب نماز پڑھتی تھی تو میں دل سے نہیں پڑھتی تھی نماز, مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی, میرا دھیان کبھی کہیں چلا جاتا, کبھی کہیں چلا جاتا. تو میں کہتی تھی کہ نہیں, ایسا ہونا نہیں چاہیے, یا اللہ مجھے کوئی ایسا کام دے دے کہ میں خالی ہاتھ نہ تیرے پاس جاؤں. تو بس میرے اللہ نے میری, پتہ نہیں کون سا ٹائم تھا کہ اللہ نے میری سن لی, اور فاطمہ لاہور سے کراچی آ گئی, اور جنگل بھی مانگتی تھی کہ مجھے کوئی جانتا نہ ہو نا, کیونکہ فیملی والوں کو میرا ایک پردیس تھا. آپ کے لیے آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ نماز میں یہ جو آپ کہہ رہی تھی نا ڈسٹریکشن, تو خزانہ جہاں ہوتا ہے وہیں ڈسٹریکشن ہوتی ہے. یہ تو بڑی افضل آپ کی نماز ہے, جہاں پہ اتنے ڈسٹریکشن آ رہی ہے تو بڑی پیاری ہے. تو بڑا ہی افضل, لیکن تکلیف ہوتی تھی نا, تکلیف تو ہوتی تھی, شرمندہ ہوتی تھی بہت زیادہ میں, یہ اس سے بھی بڑی نعمت. تو بس وہ لاہور بھی یہی کہتی تھی کہ یا اللہ مجھے جنگل میں جھونپڑی دے, میں اپنوں کو راضی کر کر تھک گئی, میں نے صرف تمہیں راضی کرنا ہے. میں کراچی کسی وجہ سے آئی, مجھے لگا میرے لیے جنگل ہے, بس وہاں بیٹھ کے پھر میں 8 سال یہی دعا دیواروں سے باتیں کرتی رہی. اصل میں میری زندگی میں دوست کوئی نہیں ہے, شاید میں بد قسمت ہوں یا میں کسی کو بنا نہیں سکی. ویسے شہر کانکریٹ کے جنگل تو بنتے جا رہے ہیں, بات آپ نے ٹھیک کہی ہے. وہ اللہ میرے اللہ نے کیا نا, میرے اللہ نے کر دیا, تو الحمدللہ اب مائیں میرے پاس ہیں, میرا ایک اسلام آباد میں گھر ہے بنت فاطمہ کا, ایک لاہور میں گھر ہے, کراچی میں میری مائیں ہیں میرے پاس. ادھر آ جائیے, اور یہ جو ہماری جن ماؤں کی بات کر رہے ہیں, آ جائیے آ جائیے آ جائیے آ جائیے آ جائیے مائی پکڑے, آ جائیے آ جائیے, یہاں بیٹھے, ادھر آ جائیے. یہ جناب وہ پیاری مائیں جنہوں نے بنت فاطمہ, السلام علیکم, کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے, میں ٹھیک, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ السلام علیکم, آپ کیسی ہیں؟ میں ان سب کو اپنے بچے کہتی ہوں کہ یہ میرے بچے ہیں اور میں ماں ہوں, تو شوق ہوتے ہیں اپنے اپنے, کسی کو کوئی شوق ہوتا ہے, کسی کو کوئی. مجھے نہیں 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 میں مجھے یہ شوق ہے کہ میں بندوں کو راضی کروں, ان کی خدمت کروں. سو میرے اللہ نے میری سن لی اور ماشاء اللہ قافلہ بن گیا. آپ کے پاس فرزانہ جی اب کتنی مائیں کراچی میں موجود ہیں, اسلام آباد؟ میرے پاس اس وقت 64 تک مائیں ہیں, چونکہ میرے پاس جگہ نہیں ہے, تو اس لیے میں اتنا ہی اپنے گھر پہ اپنے آپ پہ بوجھ ڈال رہی ہوں جتنی کہ میرے پاس سپیس ہے. تو میں مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے اتنے اچھے خیالات ہیں, آپ کیا کھاتی پیتی ہیں, مطلب ایسا کیا ہے کہ آپ کو اتنے اچھے خیالات ہیں؟ میں پتہ نہیں, اللہ کی دین ہے وہ, ساری ہی اللہ کی دین ہے. لیکن آپ کیا ہوتے ہیں نا, یہ ماں کے پیٹ سے اللہ پاک انسان کو دے کے بھیجتا ہے اور قبر میں یہ ساتھ جاتے ہیں. مرغوب کیا ہے آپ کے کھانے میں, ویسے پوچھ رہا تھا. میں کھانے میں بہت کم کھاتی ہوں. کم کھاتی ہیں؟ اور کیا دال پسند کرتی ہیں یا؟ میں جو مل جائے مجھے. اچھا جی, مجھے جو مل جائے, بس بتاؤں میں جینے کے لیے. جی ہاں, ہمارے والا نہیں ہے مطلب, بالکل صحیح. میں جینے کے لیے میں, کیونکہ میں نے اتنی بار شوز بھی گئے, تو ان کی کچن میں جو کھانا بنتا ہے سب ماؤں کے لیے ایگزیکٹلی وہ کھانا ان کے لیے بھی ہے. جب دال بنتا ہے, دلیا بنتا ہے, چاول بنتے ہیں, تو جو چیز گھر, کیونکہ اسی گھر میں یہ بھی رہتے ہیں ان کے بچے. آپ کی والدہ ماجدہ ماشاء اللہ, میری امی لاہور میں حیات ہیں, وہ تو بڑی آپ پہ نازا ہوتی ہوں گی, بڑی خوش ہوتی ہوں گی آپ. اللہ خوش ہو جائے, اللہ خوش ہو جائے, اللہ خوش ہو جائے, بس دنیا کا کوئی رشتہ خوش نہیں ہو سکتا. ماں راضی نہ ہو, اللہ راضی ہو جائے. پتہ کلامی کی سب سے معذرت, نیت سے نیت. نور بھائی, بات یہ ہے کہ ماں کو راضی کرنا یا انسان کسی کو بھی راضی کرنا بہت مشکل ہے, انسان کے اختیار میں نہیں ہے. میں نے, میری 63 ایج ہے ماشاءاللہ, اور میں نے جب ہوش سنبھال لی تو میں بندوں کو راضی کرتی رہی, لیکن ہوا کوئی نہیں. فرزانہ جی میں ایک منٹ, میں نے مجھے بریک لینی, میں نے پہلے بھی ٹیم نے بریک لی, مجھے بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, کہیں میں جائے گا, بریک کے بعد ملتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید, ہم دے کچن میں آ گئے ہیں, جہاں پر ہماری بہت ہی پیاری نازیہ ملک ہمارے ساتھ موجود ہے. اور نازیہ نے بڑا مزیدار, مطلب میں دیکھ رہی ہوں اور مجھے دیکھنے سے پتہ چل گیا, بڑا مزیدار بنا ہے یہ جو پلیٹر آپ نے بنایا, شاورما پلیٹر آپ نے بنایا ہے, کیا بات ہے جی, یہ زبردست, یہ دیکھیں جی.
वैसे कितना ही कम मुख्तसर टाइम में आपने बना लिया हमारे सामने। बस ये बन जाता है, जब कोशिश करनी चाहिए कि जल्दी जल्दी तैयार कर लें। और मैं चाह रही थी कि आज जो है मैं एक स्पेशल ड्रिंक भी बताऊं जो टैंग से हम बनाएंगे। और टैंग मेरा बड़ा फेवरेट है क्योंकि इसमें एनर्जी है, साथ साथ आप ये देखें ना कि सहरी हो या इफ्तारी हो, फटाफट जो है ना आपको ना ऐसे चाहते कि पूरे दिन के लिए सहरी पे आप पिए तो एनर्जी चाहिए होती है, और इफ्तारी के बाद भी आपको हाँ एनर्जी चाहिए होती है। तो उसके लिए ये है कि बेहतरीन है कि टैंक करें। अच्छा, टैंक वैसे भी अगर आप प्लेन इसे पानी के साथ भी मिलाकर पिए तो बहुत मजे का लगता है, लेकिन क्योंकि नाजरीन देख रहे हैं तो हमने कहा थोड़ा सा कुछ एक्सोटिक कर लेते, तो मैंने स्ट्रॉबेरी टैंक जो है वो बना रही हूँ। वैसे तो ये है कि इसके अपना फ्लेवर इट्सेल्फ इट्स टू गुड, पर कभी कभी चेंज भी होना चाहिए। और अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा इसका टेस्ट एनहांस हो जाए तो थोड़ा सा छोटे से चुटकी आप इसमें डाल दीजिए नमक, चुटकी नमक भी या काला नमक जो भी आप वहाँ पे, बड़े मजे का सही का। अच्छा, इनका वैसे ये एक टैंक है जो इसमें काली मिर्च के साथ बहुत मजे का है, ये नया फ्लेवर है, पाइनएप्पल भी है अभी तो हमारे पास, यहाँ पर जी मैंगो भी है, खैर ऑरेंज भी है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास अभी ऑरेंज वाला है। अच्छा, इसके लिए मैंने क्या किया कि सबसे पहले स्ट्रॉबेरीज ली, स्ट्रॉबेरी को थोड़ा सा शुगर में एक चम्मच शुगर लिया था, अगर आपने एक कप स्ट्रॉबेरी लिया तो दो कप आपने शुगर लेके उसको आपने ऐसा इसका जो है ना ब्लेंड कर दिया, आपने पेस्ट बना दिया इसको हल्का सा गर्म करने के बाद, और शीरा सा बन गया इसका मतलब, शीरा सा बन गया, जैम सा बन गया। तो ये क्योंकि एक एक जो फ्लेवर आता है ना कि जब आप इसको पी रहे होते हैं तो आपको एक एक, एक थोड़ा सा मिठास एंड में जो आती है ना वो बहुत मजे की लगती है। अच्छा, इसमें हमने क्या किया, हमने बर्फ ले ली, और दूसरा जो इसका तरीका वो ये है कि इसमें हमने डाल दिया एक कप स्ट्रॉबेरी और साथ ही हम इसमें डाल देंगे टैंग। अच्छा, अगर आप एक, मैं अपना रेशियो ये रखती हूँ कि एक ग्लास में दो चमचे टैंग डालती हूँ, और अगर आपने दो ग्लास इसमें ऐड करें तो बहुत ज्यादा है नाजिया, तो नहीं नहीं कोई नहीं, देखिए ये जब आपको बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए होती है ना तो ये मजे का भी लगता है कि इसको इतना तो आपने कम से कम इसमें ऐड। बहुत से लोग ये भी करते हैं कि जब फ्रूट चाट बना रहे होते हैं तो जैसे आप उसमें ऑरेंज जूस ऐड करते हैं या तो वो लोग टैंग भी इसमें ऐड करते हैं। यस, दैट इज आल्सो रियली रियली गुड, आपने बड़ा अच्छा आइडिया बताया, बहुत मजे का लगता है। अच्छा, अब मैं इसको ब्लेंड कर दूंगी। अब ये हो गया, अब मैं इसे सर्व करूंगी। मुझे भी इतना खूबसूरत जैसे कलर आ रहा है इसमें। खैर, मैं आपको बताएं कि इसमें विटामिन सी डी और इसमें जिंक भी मौजूद है, जिंक भी मौजूद है जो आपको इम्यूनिटी बूस्टर भी है, साथ में ये डेली जो है ना बहुत ज्यादा हेल्प कर दो आपकी ताकत भी देगी। मुझे सिर्फ बताएं कि इसमें अगर आप चाहें तो स्ट्रॉबेरी जरा कम चीनी डाल सकते हैं। हाँ, चीनी ना भी डाले वो आपकी अपनी मर्जी है, अपने ऊपर डिपेंड करता है, पर मुझे मेजोरिटी लोग यही बोल रहे होते हैं आप चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करती हैं, प्लीज़ थोड़ा सा कर लिया करें, क्योंकि हम आप नहीं पीती तो क्या हुआ, हम तो चीनी पीते हैं। मैं कहती हूँ अच्छा भाई सही चले आप। अरे हाँ, भी याद है आपका, आपने परसों जो ड्रिंक बनाया वो जब हमने चखा उसमें चीनी नहीं थी, तो वो आप कम ही इस्तेमाल कर, वैसे करनी भी नहीं चाहिए। वैसे मेरा हाथ चीनी और नमक में हल्का ही डलता है, बल्कि इवन उसमें भी आप देखें ना क्या नाम है अपना ये ऑयल भी, उसमें भी वैसे मैं अपना हल्का हाथ रखती हूँ। अच्छा, अब इसको हल्का सा हमने नीचे से ये जो जैम सबने या इसका एक सिर्प सा बनाया हुआ था ना स्ट्रॉबेरी का, हल्का सा हमने हिला दिया। क्या जबरदस्त भी रिच इसमें स्ट्रॉबेरीज भी डलेंगे ना, स्ट्रॉ के साथ पिए ना तो आपको दो तीन फ्लेवर आते हैं, तो वो ना एकदम आपका जो है ना एंजॉय कर रहे हैं। ये ग्लास अलग से रख लें जरा, डिस्प्ले अच्छा हो जाएगा। हां, ये देखें, ये हो गया इसका, इधर यहां चलिए इधर कर लेते हैं। और अच्छा, सबसे मजे की चीज ये है कि ये टैंग जो एक तो बहुत ज्यादा डिलीशियस टेस्टी और साथ में एनर्जी भी इसमें है, और इफ्तार के जो भी आप बनाते हैं इफ्तारी उसका ये जो है ना लुत्फ दुबाला कर देता है, क्योंकि आप इंजॉय करते हैं। जी तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और नूर भाई जो हैं मैंने वैसे आपको ये मैं अपना एक आपको बताऊं कि आपको अगर कभी जिंदगी में आप वो एक महसूस करें जिसको कहते ना कि थकन, तो कहते फर्श बहुत अच्छा आपको कुछ करता है हील, आई डोंट नो ये किसी मटी, कभी हुआ है ना हमारे कोई मुझे वाले तो बताएंगे, वो एक एनर्जी कोई देता है मेरा ख्याल है, तो मुझे मेरे लिए अच्छा रहता है। रेत भी
घरोंदे बनाया करते थे बचपन में ना, वो भी वो बहुत ठंडक एहसास देते हैं। अच्छा उम्मे हमारे साथ मौजूद हैं और आज तिब्बे नबी में स्पेशली हम बात करने जा रहे हैं नमक की। अस्सलाम वालेकुम उम्मे। वालेकुम सलाम। कैसे आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मे राहील आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह भैया, अल्लाह का शुक्र करम। अच्छा उम्मे आज तो पहले कॉम्प्लीमेंट करना चाहूंगी, आप बहुत प्यारी लग रही हैं और उम्मे हमारी कुछ भी पहले बहुत हमेशा खूबसूरत लगती हैं, बहुत प्यारी लगती हैं। हाँ अच्छा उम्मे नमक से गो के हम हमारे घरों में हमेशा नमक का इस्तेमाल होता है, हमारे किचन तो मतलब नमक के बगैर कुछ है ही नहीं, बिल्कुल कुछ भी नहीं, मतलब नमक के बगैर तो खाना बनता ही नहीं और बन ही नहीं नमाज पढ़ के उठ रहे थे, हाथ जमीन पे रखा तो बिच्छू ने डंक मार दिया, तो उन्होंने उसको अपने जो ना अपने कपड़े से मारा उसको और कहा कि ये नमाज, इसके पर अल्लाह की लानत है कि नमाजी को नहीं छोड़ता, बेनमाजी को भी नहीं छोड़ता। और उसने पानी मंगवाया और नमक मंगवाया और उनको घोल के और उसमें अपना हाथ डिप कर दिया और जो कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़ते रहे। तो नमक जो है जहर का तरियाक है ये फरमाया। तो हमें तो वैसे आजकल हमें पता ही नहीं कि हम लोग क्या खा रहे हैं। हाँ। हमारी तो सब्जियां भी जिस जहरीले पानी में उगाई जा रही हैं। तो नमक के पानी से धोना चाहिए उनको। इसी तो नमक हजरत अली को नबी पाक ने फरमाया कि नमक का इस्तेमाल किया करो क्योंकि 17 बीमारियों से इसमें शिफा मौजूद है, जिसमें दांत का दर्द, पेट का दर्द, जज़ाम, जुनून, ये सब मौजूद है और जहर का इलाज है। जहर को फौरी तौर पे जो है नमक से दांत भी साफ कर लिए जाते हैं, दांत भी साफ करते हैं। पेट का दर्द है, कुछ नहीं मिला, नमक खा लें आप, पानी पी लें, पेट का दर्द ठीक हो जाएगा जब तक आप किसी मौलिक डॉक्टर के पास पहुंचते हैं। दांत में दर्द है, फौरन नमक से कर लिए गले को और आपको सूजन खत्म हो गई। अक्सर लोग नमक से जो है रोजा इफ्तार भी करते हैं, खजूर के बाद जो है नमक से रोजा इफ्तार करना चाहिए, करना चाहिए, इसलिए कि वो उसके जो बेनिफिट्स हैं वो ये कि आपको इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, ठीक है, आपका बॉडी का लेवल डाउन, शुगर लेवल डाउन हो रहा होता है, आपकी वीकनेस होती है, तो जब आप नमक चखते हैं या नमक जबान पे रखते हैं तो आपके जो इलेक्ट्रोलाइट्स है उसको बैलेंस करता है, तो आपको एकदम से एनर्जी मिलती है। तो नमक, लेकिन नमक का इस्तेमाल कम करना चाहिए। नमक जो है अगर आप ज़्यादा करें तो भी नुकसान है और नहीं करें तो भी नुकसान है। नमक खाएं कि सर का दर्द बढ़ जाए, लेकिन कहते हैं अगर आपको माइग्रेन हो, आपको सर का दर्द हो, आधे सर का दर्द, तो उसमें भी नमक बहुत ज़्यादा, देखिए बहुत सारी बीमारियों में और बहुत बहुत ही आसान से नुस्खे नमक के। तो और जो तिब्बे नबी के अंदर हमें बताया गया अगर माइग्रेन जो आधे सर का दर्द होता है उसकी डिफरेंट कंडीशंस होती है, लेकिन आपने शहद लिया, नमक मिला के रख लिया, बना के रख लिया, जिसको भी ये दर्द होता है आपने दिन में 3 से 4 दफा सिर्फ लिख कर लिया, चाट लिया जरा सा, आपके दर्द को फौरन वो मीठा और नमक दोनों का जो इम्तिजाज है ना वो आपके दर्द को फौरी तौर पर रिलीफ देगा। और सबसे बड़ी बात यह कि नमक को हलाल करना बहुत जरूरी है, इस देश का वतन का खाएं तो इसके साथ वफादारी भी करें, इसका ख्याल भी रखें, और फिर हम जिस निस्बत का फसी भाई जिक्र करते हैं वो भी हम पे कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि मुस्लिम उम्मा में अब हम रोज पता लगता है फलस्तीन के अंदर वाटर टैंक है तो उसको हिट कर रहे हैं, फूड तकसीम हो रहा है तो उसको हिट कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये सब अपनी अपनी कम्फर्ट जोन से निकले और मिलजुल के जो मजलूम है उसकी मदद करें। बेशक ऐसा ही है, बिल्कुल, और ये बहुत जरूरी है। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू। मैं अच्छा इससे पहले कमरे पर टाइम चाहेंगे, फसी भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? उनके कूचे से मेरा रोज गुजर हो जाए, उनके कूचे से सर हो जाए, उनकी अजमत की झलक देख के मेराज की रात, तब से जिब्रील की ख्वाहिश है बशर हो जाए, तब से जिब्रील की ख्वाहिश है बशर हो जाए, दर आली पे कई दिन से पड़ा है कौसर, अब तो आका रहमत की नजर हो जाए, उम्र थोड़ी है सलीके से बसर हो जाए,
सर हो जाए। दरे आली पे कई दिन से पड़ा है गौजर, अब तो आका कोई रहमत की नजर हो जाए, अब तो आका कोई रहमत की नजर हो जाए। उम्र थोड़ी है सलीके से बसर हो जाए, उनके कूचे से मेरा रोज गुजर हो जाए। उनकी अजमत की झलक देख के मेराज गिरा, तब से जिब्रील ख्वाहिश है बशर हो जाए, तब से जिब्रील के ख्वाहिश है बशर। तैबा बुला लो शाह मदीना, तैबा बुला लो शाह जाने रहमत पे लाखों
सलाम शमाए बज में हिदायत पे लाखों सलाम जिनकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े जिनकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े जिनकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैका आका जान कनी के वक्त चेहरे अनवर दिखाना बकरे शैतान से बचाना बकरे शैतान से बचाना अपने दामन में सर को झुका कर फिर पढ़े सर को झुका कर या नबी सलाम इस नशिस्त में जो तेरे प्यारे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अकीदत में गुलाए अकीदत पेश किए उन्हें कबूल मंजूर फरमा उसकी बरकत से इलाउल आलमीन बीमारों को शिफा अता फरमा परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा इलाउल आलमीन अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किए गए दूर सलाम का वास्ता तेरी बारगाह में पेश करते हैं पाकिस्तान को इस्तेकाम और सलामती अता फरमा फलस्तीन के मुसलमानों को आज़ादी अता फरमा हम सब पर अपनी रहमत और बरकत नाज़िल फरमा आमीन बजाए सैयदुल मुरसलीन वाला अलैहि वसहबी अजमईन रहमतिक या अरहम अर्राहिमीन।